हेलो फ्रेंड्स, MS टेक्नो में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ HTC का 1A9। ये स्नैपडील पे आपको मिलता है एक्सक्लूसिवली, कोई सेल या कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, आप डायरेक्ट बाय कर सकते हैं। ये हमारे चैनल की पहली प्रीमियम डिवाइस है जो मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ। आइए इसके स्पेक्स को पढ़ते हैं, क्या कुछ आपको इस पर स्पेसिफिकेशन मिलती है। कॉलकॉम का आपको स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर मिलता है 1.5 गीगाहर्ट्ज और 1.2 गीगाहर्ट्ज के दोनों प्रोसेसर दो प्रोसेसर आपको मिलते हैं और दोनों प्रोसेसर आपको 4x मिलते हैं, मतलब 4 आपको मिलते हैं 1.5 गीगाहर्ट्ज के और 4 ही आपको मिलते हैं 1.2 गीगाहर्ट्ज के। फुल एचडीडी की आपको डिस्प्ले मिलती है, 3 GB की आपको रैम मिलती है इसके अंदर और 2 TB की आपको एक्सपेंडेबल मेमोरी मिलती है। इंटरनल 32 GB आपको मिलती है। ये 32 GB का एक वेरिएंट है। 13 MP का आपको रेयर कैमरा मिलता है। फ्रंट कैमरा में आपको बॉक्स खुलने के बाद बताऊंगा कितना मिलता है। फिर इसमें कुछ डॉल्बी ऑडियो आपको मिलती है, वाईफाई मिलता है सर्टिफाइड, 4G सेट है, नैनो सिम आप इसमें डाल सकते हैं। MRP आपको मिलती है 32,900 रुपए की, पर ये आपको स्नैपडील पे मिलता है 31,990 का, जो हाल ही में मिल रहा है। वरना मैंने ये जो बॉक्स मंगाया है, ये मोबाइल मंगाया स्नैपडील से 29,990 का मंगाया है। पता नहीं 2,000 रुपये किस वजह से उन्होंने बढ़ा दिए हैं, पर इस समय जो करंट प्राइस चल रहे हैं इसके 31,990 का। अगर आपको ये खरीदना है तो आप मेरे नीचे दिए गए लिंक से खरीद सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन में आपको दिए गए हैं। इससे मेरे चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा। तो ऐसा कुछ ये बॉक्स है और मैं आपको कलर भी बता देता हूँ। कलर है इसका ओपल सिल्वर के नाम से ये कलर है। आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आप देख रहे हैं बिल्कुल सील पैक बॉक्स है और ये है रिटेल यूनिट। मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इसके साथ आपको 4G सिम भी मिलता है, प्रीपेड पोस्टपेड। अगर आपके पास कोई 4G कनेक्शन है एयरटेल का, तो आप उसको, आपके पास कोई सिंपल कनेक्शन 3G या 2G का जो सिम है आपका, उसे 4G में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप इस सिम के थ्रू कर सकते हैं। इसके अंदर इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, वैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं वरना आगे के रिव्यू में आपको इसके बारे में भी बताऊंगा। आइए इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये पॉलिथीन जो लेयर है इसको उतारते हैं। ये आपके सामने मैंने इसकी पॉलिथीन लेयर उतारी है। आप देख सकेंगे कुछ ऐसा आपको उतरने के बाद बॉक्स मिलता है पॉलिथीन लेयर को। तो आइए इसको ओपन करते हैं। ये देखिए, ऐसे करके ये रिमूव हो गया ऊपर का। अब ऐसा बॉक्स मिलता है। आप वॉल्यूम सुन रहे होंगे बॉक्स आपको कैसा आ रहा है। और इसको ओपन करते हैं हम। ये बॉक्स के अंदर सबसे पहले आपको मिलता है आपका प्रीमियम डिवाइस HTC की, आपका HTC 1A9। इसको मैं साइड में रखता हूँ कुछ देर के लिए और आपको अंदर के एसेसरीज या यूज़र मैनुअल जो भी हैं उसके बारे में दिखाता हूँ क्या कुछ है। सबसे पहले मुझे मिला IMI स्टिकर। फिर मेरे को मिला ये सिम इजेक्टर टूल। फिर मेरे को मिलती हैं ये यूज़र मैनुअल्स, जो कि चाइनीज़ में भी हैं और इंग्लिश में भी हैं। मेनली चाइनीज़ हैं और बोथ है, इंग्लिश और चाइनीज़ दोनों हैं। फिर आपको मिलते हैं आपके USB केबल आपको स्टैंडर्ड मिलती है। फिर आपको ईयर प्लग्स मिलते हैं। ईयर प्लग्स देख लेते हैं आपको कैसे मिलते हैं, प्रीमियम मिलते हैं या फिर कैसे। ईयर प्लग्स आपको कुछ ऐसे मिलते हैं रेड ब्लैक टाइप में, अच्छी क्वालिटी के लगते हैं ईयरबड्स। चेक करेंगे हम, आपको आगे के रिव्यू में बताएंगे कि कैसे लगे हमारे को ईयरबड्स भी। फिर आपको एक ट्रैवलिंग एडाप्टर मिलता है जो कि फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है शायद। आइए इसकी एम्पियर रेटिंग देखते हैं। आउटपुट आपको मिलता है 5 वॉट्स रिवाइड टू 1.5 एम्पियर। तो मुझे नहीं लगता इसमें ये फास्ट चार्जिंग आपको दी जाती है। तो ये आपको एडाप्टर रेटिंग्स मिलती हैं। आइए अब हम मेनली फ़ोन के पास अपने बढ़ते हैं। ये है हमारा HTC A9। आइए इसके ऊपर की पॉलिथीन लेयर हम उतारते हैं।
अब आपको मैं इसको पहले बैग दिखाता हूँ। आपने बैग देख के आपको सबसे पहले पता लगा होगा कि कैसी बैग बनाई गई है इसकी। कंपैरिजन करिए आईफोन 6 से तो इससे, तो बैग बिल्कुल ऐसी दिखती है आईफोन 6 की भी। मेटेलिक लुक, वही स्ट्रक्चर आपको दिखता है, पर थोड़े बहुत अंतर है। जैसे कि आईफोन 6 का कैमरा यहाँ है, इसका सेंटर में है। फ्लैश भी इसकी वहीं पर है, कैमरे के बराबर इसकी भी सेंटर में ही है। पर जो आपको फील लगती है या प्रीमियम लुक आपको लगता है वो आईफोन 6 के ही जैसा लगता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें आपको क्या कुछ मिलता है। यह आपको 30 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है। यह आपको टिपिकल सैमसंग जैसा बटन मिलता है। यह आपकी दो ट्रे हैं, एक एसडी कार्ड के लिए, एक माइक्रो सिम के लिए। तो जो आपकी पहली ट्रे आपको मिलती है वो आपको एसडी कार्ड की मिलती है, और जो दूसरी ट्रे आपको मिलती है वो माइक्रो सिम के लिए मिलती है, मतलब मीन्स नैनो सिम के लिए, सॉरी। ये आपको वॉल्यूम रॉकर्स मिलते हैं आपके अप एंड डाउन। ये आपको पावर की मिलती है। पावर की थोड़ी इसमें आपको स्ट्रक्चर मिलता है, एक अलग सा फील मिलता है, वो आपको दी जाती है। यहाँ पर आपको अपने स्पीकर मिलते हैं। यहाँ पर आपको यूएसबी केबल के लिए मिलता है स्लॉट, और ये आपको 3.5 mm का जैक मिलता है। आइए इसको हम पहला बूट करते हैं और आपको दिखाते हैं। HTC पावर बाय एंड्रॉयड के साथ, वाइब्रेट के साथ ये बूट हुआ है। यहाँ पर आपको HTC की ब्रांडिंग मिलती है नीचे, और यहाँ भी पीछे आपको HTC की ब्रांडिंग मिलती है। HTC One TM Android is starting। ये मैं अपने वाईफाई से कहीं भी कनेक्ट कर लेता हूँ। ये मेरे वाईफाई से कनेक्ट हो गया है। मैं नेक्स्ट करता हूँ। लोडिंग हो रहा है ये। चेकिंग इन्फो। स्किप करता हूँ मैं, सब बाद में सेटअप कर लूँगा। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट सेटअप फिंगरप्रिंट। आपको फिंगरप्रिंट सेटअप करके दिखा देता हूँ मैं। पिन। अब मैं अपना फिंगरप्रिंट भी ऐड कर लेता हूँ। ये मैंने अपना थंबप्रिंट ऐड कर लिया है, और ये फिनिशिंग सेटअप हो चुका है। ऐसे आपको इसकी इस पर फर्स्ट लुक मिलता है, यूआई मिलता है HTC का। ज़्यादा आपको इसमें ऐप्स नहीं दी गई हैं, और आउट ऑफ द बॉक्स आपको इसमें माउस मिलता है। मार्शमैलो एंड्रॉयड आपको मिल रहा है आउट ऑफ द बॉक्स। तो आइए हम आपको अबाउट्स में इसका दिखा देता हूँ आपको क्या कुछ मिल रहा है। 32 GB में से सिस्टम सिर्फ 7.90 GB यूज़ करता है, तो अप्रॉक्सीमेट आपको 25 के करीब आपको इसमें इंटरनल मेमोरी फ्री मिलती है। GB के करीब आपको इंटरनल मेमोरी फ्री मिलती है। 3 GB में से आपको कितनी रैम फ्री मिलती है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। 1.7 GB आपको फ्री रैम मिलती है आपको 3 GB में से। एंड्रॉयड वर्जन मैंने आपको बताया, इसमें आपको मार्शमैलो मिलता है,
और ये आपको यूज़र इंटरफेस मिलता है सबसे पहले बूट पे। आइए इसकी कैमरे की बात करते हैं, कैमरा देखते हैं आपको कैसा मिलता है, कैमरा क्वालिटी आपको कैसी मिलती है। ये है आपका 30 मेगापिक्सल कैमरा। ये देखिए कैमरे की क्वालिटी आपको बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है इसमें। अब प्राइस ऐसे है तो कैमरे की क्वालिटी नहीं मिलेगी तो कोई बात नहीं बनती, तो इसलिए कैमरा क्वालिटी आपको अच्छी मिलती है इसमें। तो ये मेरी थी क्विक अनबॉक्सिंग HTC A9 के लिए, एंड आई होप यू लाइक माई वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट लाइक टू दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।